The Talks Club. Keep talking, keep learning. एक सुबह यूं छत पर खड़ी थी मैं और प्रकृति की खूबसूरती को देख अपने आप ही मेरे जहन में कुछ शब्द आने लगे और बस उन्हें पन्नों पर पंक्तिबद्ध करने का सरल सा प्रयास किया है। आइए गौर फरमाते हैं आज इस उलझन भरी समस्याओं को सुलझाने के बावजूद ये प्रदूषण, मानसिक तनाव, स्वास्थ्य संबंधित जैसी समस्याएं इत्यादि जटिल से जटिलतम क्यों होते जा रही हैं। इनका कारण है प्रकृति से दूर होकर नई टेक्नोलॉजीज़ का मिसयूज़ करना। सही कहा गया है, यूज़ इट और लूज़ इट। आइए हम बढ़ाते हैं अपनी कदम प्रकृति की ओर संतुलन बनाने के लिए। जहाँ जीना है गर्व से, प्राइड से, क्या काम तमाम कर लिया सुसाइड से। काश कर ली होती दोस्ती नेचुरल गाइड से, नेचुरल गाइड से। कविता का शीर्षक है हमारी प्रकृति माँ। तो कविता की पंक्तियाँ कुछ इस प्रकार हैं। कितना अच्छा लगता है कभी खुद के लिए भी कुछ समय निकाल कर, एक सुबह या शाम अपने नाम कर। कितना अच्छा लगता है कभी खुद के लिए भी कुछ समय निकाल कर, एक सुबह या शाम अपने नाम कर। कभी पेड़ों के नीचे सुकून का सांस भर, तो कभी हरे भरे घास पर चल कर। इलेक्ट्रॉनिक्स एरा में इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स को कुछ पल के लिए दरकिनार कर, प्रकृति की गहराइयों में उतर कर प्रतीत हुआ प्रकृति की प्रखर अमर प्रेम का। प्रतीत हुआ प्रकृति की प्रखर अमर प्रेम का। चिड़ियों की चहचहाहट भरी धुन को सुन, यूं सहजता से सवरी उनकी उड़ान को देख। चिड़ियों की चहचहाहट भरी धुन को सुन, यूं सहजता से सवरी उनकी उड़ान को देख। मानो जाग उठा फिर से अपने मंजिल को पाने का जुनून। चिड़ियों का यूं उन्मुक्त गगन में उड़ना स्वच्छंद, करें हमारे हौसले बुलंद, करें हमारे हौसले बुलंद। कभी शीतल पवन की सरसराहट, कभी शीतल पवन की सरसराहट देती हमें एक ठंडी सी आहट। कहती हैं ले ले अब तू भी करवट, दंग रह गई देख प्रकृति की सजावट। दंग रह गई देख प्रकृति की सजावट। काश पहले चेता होता तो न होती इतनी आहट, न होगा कोई अब और हताहत। लो फिर से लौट आई वही बचपन वाली मुस्कुराहट, लो फिर से लौट आई वही बचपन वाली मुस्कुराहट। जो पूछा डालियों पर खिले रंग बिरंगे फूल से, जो पूछा डालियों पर खिले रंग बिरंगे फूल से, क्या कभी कोई शिकवा शिकायत हुई है अपने शूल से। क्यों कर होगा मैं जुड़ी हूँ अपने मूल से, मेरा मूल ही मेरा रक्षक है, त्रिशूल है। इसी ने दी हिम्मत मुझे, न डरो इस धूल से, न डरो इस धूल से। धरती की निराली शान है नीर, धरती की निराली शान है नीर, सबकी प्यास बुझाती वो वीर। न होती कभी भी अधीर, क्यों घायल कर दिया तुमने उसका शरीर। पुनः लौटा दो उसकी पवित्रता को, पुनः लौटा दो उसकी पवित्रता को। अब तो हो जा तू भी गंभीर, अब तो हो जा तू भी गंभीर। मंदिर मस्जिद की लड़ाइयों को छोड़, ईर्ष्या जलन और करवाहट से रिश्ता तोड़। मंदिर मस्जिद की लड़ाइयों को छोड़, ईर्ष्या जलन और करवाहट से रिश्ता तोड़। अशांत मन को शांति की ओर मोड़, खुद को खुद से जोड़, खुद को खुद से जोड़। बचपन के दिन भी वो क्या दिन थे, बचपन के दिन भी वो क्या दिन थे। फिर लगा कहीं खो गए हैं हम, आज फिर याद आने लगे वो बीते क्षण। फिर से लौट आई इस दुनिया में जहाँ बेखबर थी मैं, क्या होती है खुशी क्या है गम। कर ले परिवर्तन तत्क्षण, कर ले परिवर्तन तत्क्षण। ऐ मानव क्यों हो रहा है प्रकृति माँ से दूर, क्यों हो रहा है ठोकरे खाने को मजबूर। बिखर रहा है होकर चूर चूर, अब तो प्रेम से प्रकृति की ओर कर ले अपना नूर।
अब तो प्रेम से प्रकृति की ओर कर ले अपना नूर, पालेगा कोहिनूर, पालेगा कोहिनूर। धन्यवाद।